Creative Ankriti channel में you're most welcome. Today's recipe is butter paneer restaurant style, जो हम बिल्कुल रेस्टोरेंट के ही जैसे बनाएंगे। आप जब भी रेस्टोरेंट में जाते हो तो बटर पनीर तो ऑर्डर करते ही होंगे, तो आपको टेस्ट भी याद होगा। तो प्लीज़ मेरी रेसिपी बना के ज़रूर देखिएगा और बिल्कुल सिमिलर टेस्ट अब आप घर में भी बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक पैन लिया है रेस्टोरेंट वाला, उसमें ऑयल डाला है और इसमें अब हम डालेंगे बटर आप अपनी हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने 2 टेबलस्पून बटर डाला है इसके अंदर, और कश्मीरी रेड चिली पाउडर, इससे कलर आएगा। 2 बड़े चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाला है। इसमें तीखा बिल्कुल नहीं होता, ये सिर्फ कलर के लिए। और अगर आप मिर्ची बिल्कुल अवॉइड करना चाहते हैं तो आप फूड कलर भी डाल सकते हैं या केसर भी डाल सकते हैं, तो ये ऑप्शनल है। कश्मीरी रेड चिली पाउडर मैंने इसलिए डाला है क्योंकि होटल्स के अंदर, रेस्टोरेंट्स में वो लोग इसी का इस्तेमाल करते हैं। तो आप ये ऐड करिए। उसके बाद अब मैं ऐड करूँगी इसके अंदर ये टमाटो केचप मैंने इसके अंदर 2 बड़े चम्मच टमाटो केचप डाला है। बिल्कुल मार्केट वाला टमाटो केचप, जो किसान या जो भी ब्रांड का आता है आप यूज़ कर सकते हैं, और सभी रेस्टोरेंट वाले इसे यूज़ करते हैं, इसलिए मैंने भी यूज़ किया। अगर आपके पास घर पे नहीं है तो आप नॉर्मल टमाटो पेस्ट भी यूज़ कर सकते हो, पर रेसिपी का टेस्ट बनकर वैसा नहीं आएगा जैसा रेस्टोरेंट में आता है। इसलिए ज़रूर से आप यही वाला टमाटो केचप इस्तेमाल करें। कसूरी मेथी मैंने इसमें डाली है। आप कसूरी मेथी को ड्राई करके और पाउडर करके भी डाल सकते हैं, क्योंकि रेस्टोरेंट वाले ड्राई करके पाउडर करके ही डालते हैं। मैंने डायरेक्ट ऐड कर दिया है, तभी उनकी ग्रेवी एकदम स्मूथ लगती है, उसमें नज़र नहीं आती। ये मैंने कुक टमाटो पेस्ट, टमाटो को आप उबाल कर या फिर ऑयल में पकाकर उसका पेस्ट कर लीजिए अच्छे से मिक्सी में, और फिर ये मैंने पहले से बना के रख लिया। 10 से 15 दिन भी ये ख़राब नहीं होता। आप भी पहले से बना के रख लोगे तो कुकिंग बहुत जल्दी हो जाएगी। रेसिपी हार्डली 7 से 8 मिनट में बन के तैयार हो जाती है। तो ये बहुत ही ईजी है और बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला इसके अंदर टेस्ट आता है। तो ये आप ज़रूर बनाइए इसी तरह से। ये मैंने सोक्ड काजू पेस्ट डाला है, जो कि रात को मैंने 15 से 20 काजू भिगो के रख देते हैं। सुबह मॉर्निंग में उसका पेस्ट बना लिया, दूध या पानी से आप बना सकते हो। और ये मैंने लगभग 1 बड़ा चम्मच काजू का पेस्ट डाला है, और ये आप बिल्कुल ऐसे ही बनाइए। ये मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया, क्योंकि काजू पेस्ट डालते ही ग्रेवी एकदम थिक हो जाएगी, तो थोड़ा सा पानी डालें जिससे कि अच्छे से मसाला पक सके। तो पानी डालना बहुत ज़रूरी है इस स्टेज पर। आप रेसिपी बिल्कुल एज इट इज़ फॉलो करिए। ये मैंने कश्मीरी रेड चिली पाउडर दोबारा डाला है सेकेंड टाइम, और बिल्कुल थोड़ा सा डालना है आपको ये। अगर आप वैसे इसमें तीखापन बिल्कुल नहीं होता। सॉल्ट टू टेस्ट। कश्मीरी रेड चिली पाउडर अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं तो अवॉइड कर सकते हैं अगर आप बहुत ही कम स्पाइसी खाना खाते हैं तो। ये सिनेमन पाउडर, दालचीनी पाउडर को पीस के रख लिया है, मार्केट में पिसा हुआ भी मिलता है। ये 1 चम्मच पूरा डालना है। ये टमाटो केचप मसाला सिर्फ, और ये हनी, शहद मैंने डाला है। इसकी जगह आप चीनी भी डाल सकते हो। सिनेमन डालना, दालचीनी डालना बहुत ज़रूरी है, तभी जाके वो बटर पनीर का जो मसाले का फ्लेवर आएगा। ये रेड फूड कलर का मैंने इस्तेमाल किया है थोड़ा सा आपको दिखाने के लिए, कि आप रेड कलर भी डाल सकते हो, तो वो कलर मार्केट वाला कलर आ जाएगा अगर आप कश्मीरी मिर्ची पाउडर कम डाल रहे हो तो। रेसिपी को हार्डली 5 मिनट्स कुछ कुक करना है। ये डबल क्रीम, कोई भी मार्केट में अमूल क्रीम आपको आजकल रेडीली अवेलेबल मिल जाएगी, आप वो इस्तेमाल कर सकते हो। ये मैंने 2 बड़े चम्मच डाला है। इससे सारे फ्लेवर्स अच्छे से बैलेंस हो जाते हैं, टमाटर की खटास और मिठास केचप की, और क्रीम का जो स्मूथ फ्लेवर आता है, बटरी सा मुंह में एक टेस्ट आता है बटर, सारे फ्लेवर्स अच्छे से वेल कंबाइन हो जाते हैं क्रीम को मिलाने से। तो क्रीम हम डालेंगे। अगर आप डाइट पे हो तो आप अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकते हो। ये मैंने बटर डाला है क्योंकि ये बटर पनीर है, तो लास्ट में बटर हमने डाला है। बहुत ही अच्छा फ्लेवर निकल के आता है बटर का जब हम लास्ट में ऐड करते हैं, तो ये आप ज़रूर ऐड करिए। ये स्टेप्स जो हैं एज इट इज़ फॉलो करिए। बिल्कुल मार्केट जैसी बटर पनीर डेफिनेटली बनेगी। मुंबई में ऐसी ही बटर पनीर बनती है। अब हमने पनीर के पीसेस, मीडियम साइज पीसेस करके इसमें हमने लगा दिए हैं, और ये सबसे एंड में मैंने डाला है। गैस को आप स्विच ऑफ कर सकते हो। आपकी रेसिपी बिल्कुल तैयार है। ऊपर से आप क्रीम से और गार्निश कर सकते हो। रेसिपी बिल्कुल बनके तैयार है। प्लीज़ घर में ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कैसी बनी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। थैंक यू। बाय बाय।